कुरकुरे जैसे आपको पसंद है, मुझे भी बड़े पसंद हैं। और कुरकुरे घर में भी हम बना सकते हैं, और वो भी इतनी इजी रेसिपी से, और इतने ये क्रंची थे ना। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। चलें जी, फटाफट काम शुरू करते हैं और साथ साथ बातें कर लेंगे हम। पानी सबसे पहले मैंने ले लिया है, तकरीबन आधी की देगची है, और उसमें मैंने 1 टीस्पून ऑयल डाल दिया, नज़र आ रहा है ना तैरता हुआ। और मैंने उसमें 2 टीस्पून नमक डाल दिया। आधा पैकेट मैकरोनी है, आप कोई भी शेप ले सकते हैं, मैंने स्पाइरल वाली ली है। एंड डोंट माइंड, मेरे बच्चे बोल रहे हैं पीछे तो। अब ये आधा पैकेट मैंने यूज़ किया है, ठीक है। आधा पैकेट मैंने डाल दिया उस उबलते हुए पानी में, मतलब जब वो उबलना शुरू हो गया ना तब डाल दिया। उसके बाद आप आंच थोड़ी दरमियानी कर दें और इसको पकने दें। दरमियान में इसको आपने हिलाते रहना थोड़ा थोड़ा देर। और मकसद ये है हमारा कि इसको हम गला लें, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इसको पक जाना चाहिए, जिसके लिए आपको इसको चेक करना पड़ेगा। और आप चेक कर सकते हैं हाथ से भी और खा के भी। मैकरोनी जो है वो उबल गई है, उसको मैंने निकाल ली, और फ़ौरन उस पर ठंडा पानी डालेंगे ताकि ये आपस में चिपके ना, और इसका कुकिंग टाइम भी स्टॉप हो जाए, स्टॉप। अब हमने इसकी कोटिंग बनानी है, जिसके लिए आपको चाहिए 1 टेबलस्पून माया और 1 टेबलस्पून मैदा। माया ना हो तो कॉर्नफ्लोर डाल लें। अब इन दोनों चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और इससे हम कोट करेंगे मैकरोनी को, जो उबली हुई मैकरोनी है। और जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो वेलकम जी, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। अच्छा, कमेंट में ज़रूर मुझे बताना किस किस को कुरकुरे मज़े के लगते हैं, और क्रंची क्रंची चीज़ें किसको अच्छी लगती हैं। मुझे तो बहुत ही पसंद हैं, और ये जब बन के तैयार हुए कुरकुरे, आए हाय हाय, इससे क्रंची तो और कोई चीज़ है ही नहीं दुनिया में। बस ये तो जब आप खाएंगे ना तब पता चलेगा आपको। चलें भी, अब हमने क्या मिक्स किया है, मैदा और माया। हाँ जी, माया ही डलती है बाज़ार में हर चीज़ में। अच्छा, इतने नाक मुँह चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। चलो भाई, इसमें डालते हैं। हाँ, अभी कॉर्नफ्लोर ढूंढते रहो, माया इज़ इजीली अवेलेबल एवरीवेयर। अच्छा, ये देखें, इसके ऊपर मैंने डाल दिया है, और इसको आपने बेसिकली ऐसे हिला हिला के, ठीक है, या उछाल उछाल के भी आप कर सकते हैं। बेसिकली हमारा मकसद है इसको अच्छे से कोट कर लेना। चलें जी, फाइनली हमने इसको कोट कर ही लिया, ये लें चेक करें, ठीक है। अच्छा, अब आपने क्या करना है कि सबसे पहले जो है ना, तेल डाल के ना फ्राइंग पैन में या कढ़ाई जिसमें बनाना है, उसको हमने प्री हीट होने के लिए रख देना है चूल्हे पे, दरमियानी आंच पे। उसके बाद ये मसाले में दिखा दूँ आपको उतनी देर जब तक तेल गर्म हो रहा है। ये है खटाई पाउडर, सबसे पहले था कश्मीरी लाल मिर्च, अब ये लाल मिर्च, और ये है चाट मसाला। नमक, जो आम नमक है, और फिर ये काला नमक। इनको आप कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, खट्टा भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसको हमने मिक्स कर दिया क्योंकि यही करना है हमें। अब हमारा ऑयल जो है वो अच्छा सा गर्म हो गया है, और अब इसमें हम डाल देंगे कोटेड मैकरोनी, जो कि हमने मैकरोनी को कोट करके रखा हुआ है मैदे में और माया में। अब इसको देखें, मैंने डाल दिया। आय हाय हाय, नीचे भी गिरा दिया। नीचे बस गिराना ज़रूरी होता है मेरे लिए तो बहुत। अच्छा, ये देखें, ठीक है, बैचेज़ में होगी, ये 3 बैचेज़ में मैंने इसको फ्राई किया था। अच्छा, इसको ऑयल में डालते साथ ना ये फूल जाएगी एकदम, आपको लगेगा कि हैं जगह कम हो गई पैन में, लेकिन जैसे जैसे ये फ्राई होती जाएगी तो श्रिंक होती जाएगी। अभी देखें, पैन भरा भरा लग रहा है ना, और अभी जब इसका कलर चेंज होना शुरू होगा, जब ये फ्राई होना शुरू होगी, तो और श्रिंक हो जाएगी। तो इसलिए खैर शुरू में तो कम ही डलेगी मैकरोनी, और इसको आप दरमियानी आंच पे आराम से फ्राई होने देंगे। डालते साथ आपने फ़ौरन चम्मच नहीं चलाना, उसको थोड़ा सेट होने देना है, कोई 2 मिनट बाद आपने चम्मच से उसको हिलाना है। और उसके बाद फिर आप उसको उलट पलट कर लें अगर आपको फ़ील हो रहा है कि कोई मैकरोनी उलट नहीं रही। चलें जी, देखें क्या ज़बरदस्त फ्राइंग जारी है, कितना हसीन नज़ारा था। अच्छा, ये देख रहे हैं आप, इस पे कलर आ गया है, ब्राउन हो गया। मैंने इसको आराम से निकाल लिया। ओए होए, और क्या ज़बरदस्त क्रंची थी ये, मैं क्या बताऊँ आपको। ये हम एक तो रेसिपी बनाते हुए मुंह में पानी आता है, और फिर जब उसकी वीडियो बना रहे हो, एडिटिंग कर रहे हो, तब मखरा मुंह में पानी आना शुरू हो जाता है। क्या करें। ये लें जी, ये था पहला बैच जो कि मेरे बच्चों ने ऐसे ही खा लिया, मिंट मिंट लगाया उन्होंने और फिनिश कर दिया। लेकिन कोई बात नहीं, फिर यह है तीसरा, दूसरा और तीसरा बैच, ठीक है। दूसरे बैच में से कुछ बच गई, और ये तीसरा बैच, क्योंकि फाइनली मसाला भी तो लगाना था जो बनाया था। तो अब इसको हम लगाने वाले हैं मसाले, और इसकी आवाज़ में अभी आपको सुनवाऊंगी ठक ठक करके। और जो मसाला भी हमने मिक्स करके रखा है ना, वो अब हम इसके ऊपर डालेंगे, और इसको अच्छी तरह से हिला लेंगे। और उसके बाद आप इसको, आय हाय हाय, जब खाएंगे ना, आवाज़ सुने ज़रा, आवाज़ चेक करें।
चलें जी, कुरकुरे हुए तकरीबन कंप्लीट और अब इनको बस खाना बाकी है, और जो कि कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। बड़े ही ज़बरदस्त बने थे, बड़े ही मज़ेदार बने थे और बड़े ज़्यादा क्रंची थे। मतलब क्रंची चीज़ें जिन्होंने खानी है ना, तो बस ये तो आप टिका के खा सकते हैं। जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं वो तो करेंगे अब सब्सक्राइब और बेल आइकन पे भी क्लिक करेंगे, और जो ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड हैं वो लाइक करेंगे फटाफट वीडियो को, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कौन सी चीज़ है जो बहुत क्रंची और बहुत पसंद है। कल एक और मज़े की वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।